संजय दत्त ने रिसेंटली दुबई से अपने लिए टेस्ला साइबर ट्रक मंगवाई है। इस कार की एक्चुअल प्राइस अराउंड 1 करोड़ रुपए है, लेकिन इंडिया में टेस्ला साइबर ट्रक ऑफिशियली अवेलेबल नहीं है। इसी वजह से संजय दत्त को ये कार दुबई से इंपोर्ट करवानी पड़ी। पहले उन्होंने कार के लिए 1 करोड़ रुपए पे किए और उसके बाद दुबई से इंडिया परमानेंटली लाने के लिए उन्हें अप्रॉक्स 1 करोड़ 50 लाख रुपए इंपोर्ट ड्यूटी देनी पड़ी। यानी सिर्फ टैक्स और ड्यूटी की वजह से 1 करोड़ की टेस्ला साइबर ट्रक की टोटल कॉस्ट हो गई पूरे 2 करोड़ 50 लाख रुपए। मतलब दत्त साहब की टेस्ला इंडिया आते आते 2.5 गुना महंगी हो गई।